मेरा नाम बंटी है, घर मंसरपुर। मैं सतीश जी के पास आया हूँ थेरेपी के लिए। मेरे कमर में 12 साल लगभग कम नहीं हुआ होगा, तब से हल्का हल्का दर्द होता है। जब मैं खेलता हूँ या फिर कोई वर्क करता हूँ, वजन वाला उठाता हूँ सामान, तो दर्द होता है। ये थोड़ी ये ये थोड़ी ये ये थोड़ी ये थोड़ी ये थोड़ी बस। ये सबोर के ही हैं, मंसलपुर से आए हुए हैं। और इन्हें शोल्डर में काफ़ी पेन होते थे और बैक पेन थे। अब आज इसको 3 सेटिंग दिए हैं। आप बताइए 3 सेटिंग के बाद आपको कैसा बुझा रहा है? मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है और पहले से बहुत ज़्यादा रिलीफ है। और हमने तो पहला दिन जो थेरेपी लिए थे उसी दिन से हमको लगा कि नहीं, मेरा जो 50% दर्द ख़त्म हो गया था। इस थेरेपी के बारे में क्या कहना चाहेंगे लोगों को? मैं लोगों को यही सलाह दूंगा कि अगर लंबे समय से अगर किसी को भी दर्द हो कमर में या गर्दन में या कहीं भी गर्दन में हो, तो अवश्य ये सतीश जी के पास आएँ। वो बहुत अच्छा उपचार करते हैं। और मुझे भी लगभग 12 साल से प्लस कमर में दर्द था। मैं क्रिकेट बॉल खेलता था, जिसके वजह से सतीश जी से भी कांटेक्ट हुआ था। इसी वजह से तो मैं सतीश जी के पास आया, तो इन्होंने हमको उपचार दिया। 3 थेरेपी लिया हूँ, आज लास्ट है और मुझे बहुत आराम मिला।